तो दोस्तों हम जा रहे हैं खाना बनाने, हो गया है रात। अब वीडियो नहीं बनाएंगे, तो हम जो आज बनाए हैं वीडियो आप लोग जा करके हमारे चैनल पे देखिए आज का वीडियो कैसा बना है। अब रात हो गया है, अब चले कुछ बनाए खाएं, नहीं तो कैसे काम चलेगा, नहीं बनाएंगे नहीं खाएंगे तो अब हम वीडियो कर रहे हैं यहीं पे ख़त्म, फिर बनाएंगे कल। और हमारे यहाँ पे देखिए बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं देखिए। ए लुकात बाटे ए भैया एक कौन है भैया, बाय बाय। देखिए इनके पास बकरी कैसी सब खड़ी है बेचारी, ठंडी लग रहा है। तो हम वीडियो को कर रहे हैं ख़त्म, अब हम कल बनाएंगे वीडियो। तो प्लीज़ आज का वीडियो हम देख करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। बाय बाय।